गाइस सीन ऐसा है कि बजाज सर्विस सेंटर वालों ने बोला था कि मेरा बाइक से आवाज़ नहीं आ रहा है। सिलीगुड़ी का बजाज सर्विस सेंटर था, ठीक है। तो मैं आपको सुनाता हूँ, अभी मैं हिल में हूँ, ठीक है। ये हिल राइड है, तो जैसे मैं एक्सेलरेट मारता हूँ साउंड सुनिएगा।